हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, ये 4 स्ट्रोक इंजन अधिकतर यूज़ में आता है स्प्रे मशीन के। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने के बाद आप इस इंजन को कहीं भी यूज़ में ले सकते हैं। जैसे कि आप अपनी साइकिल में भी फिट कर सकते हैं, एक छोटी कार भी बना सकते हैं, एग्रीकल्चर के किसी भी चीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने ये जुगाड़ किया है। ये कैसे जुगाड़ किया है आइए आपको बताते हैं। तो फ्रेंड्स, इस पार्ट को तो आप जानते ही होंगे। ये पार्ट स्प्रे मशीन के पंप का है। हमने इसे अलग कर लिया है। हम इसके अंदर के भी पार्ट्स खोल लेंगे। हम इसे क्यों खोल रहे हैं ये आपको आगे वीडियो में बताएंगे। पहले इसे हम खोल लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने सारे पार्ट्स खोल लिए हैं। अब हमें चाहिए एक वॉशिंग मशीन मोटर की पुली, जो कि आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगी। इसके प्लास्टिक का पार्ट्स हम खोल लेंगे। चलिए हम इसका प्लास्टिक का पार्ट्स खोल लेते हैं। दोस्तों, ये शाफ्ट जो हमने पंप से खोली थी, आप देख ही सकते हैं ये एलन की नट तक नहीं पहुंच रही। तो हमें इसे थोड़ा सा घिसना पड़ेगा ताकि ये नट तक आराम से पहुंच जाए। दोस्तों, हमने शाफ्ट को अच्छे से घिस लिया है। अब ये नट तक आराम से पहुंच पा रही है। दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग में पंप का क्लच कवर हमने इसीलिए खोला था ताकि हम ये शाफ्ट घिस सकें। अब इसे वापस से सेट कर देते हैं। हम कैसे सेट कर रहे हैं ध्यान से देखिएगा वीडियो को। दोस्तों, हमारा जुगाड़ बन चुका है। अब हम इसे इंजन में फिट कर लेते हैं। अगली वीडियो में हम इसी इंजन से कुछ बनाकर दिखाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम इस इंजन से साइकिल बनाएं तो कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें।